Hello students, how are you? I hope that all of you are well and good. Today I am going to discuss with you a few important questions from chapter 5, The Ailing Planet, The Green Movement's Role. The students, let's start. The first question is based on meanings. A few words are given to you and the meaning of the words you have to find out. So, first word is eroding. So the student, the meaning of this word is dying slowly. The next word, scorched. The meaning of scorched is dried, sukha hua. Or first word eroding, eroding means dying slowly. Ki dheere dheere kis cheez ka khatm ho jana, usse kehte hai erode. Scorched means dried, sook jana. Precede means come before, से पहले. Now next word is felicitous. Felicitous means कि delightful. Delightful means कि happy, which cause actually happiness. Now next word is impoverished. Impoverished means made poor. So now next question for you is, what is the article 48A of the Constitution of India? Answer. Article 48A of the Indian Constitution calls upon the states to protect and improve the environment, the forest and the wildlife of the country. Next question. What does the author mean by what goes under the pot now costs more than what goes inside it? Answer. The line states that the firewood has become more expensive than the food being prepared in the pot due to deforestation. So students, meaning aap bahut badhiya tarike se samajh gaye honge ki writer ka kya matlab hai, कि कोई चीज़ जो है पॉट के नीचे जो है, मतलब हमारे बर्तन के नीचे जो चूल्हे पे जो बर्तन चढ़ा हुआ है उससे जो नीचे है उसकी कीमत ज़्यादा है देन कि जो पॉट जो बर्तन के अंदर है. कहने का मतलब ये कि जलाने वाली लकड़ियाँ जो है ज़्यादा महंगी हो गई हैं देन कि जो खाना जो बर्तन में है उससे, क्योंकि डीफॉरेस्टेशन की वजह से ऐसा हो गया है कि जंगलों की कटान से. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट वाज द रिसेंट रिपोर्ट ऑफ इंडियाज पार्लियामेंट कमेटी ऑन इंडियाज फॉरेस्ट? इंडियन फॉरेस्ट के बारे में जो पार्लियामेंट कमेटी है उसने क्या बात बताई है? अकॉर्डिंग टू द डेटा कलेक्टेड, इंडिया इज लूजिंग इट्स फॉरेस्ट्स एट द रेट ऑफ नियरली 4 मिलियन एकर्स अ ईयर, बट द एक्चुअल लॉस कुड बी 8 times more than the actual rate. Next question. What and when the article was by Naini Palkhiwala printed in the Indian Express? Answer. The article written by Naini Palkhiwala printed in the Indian Express on 24 November 1994 was about the declining health of the earth. Now next question. Why the chapter is named The Ailing Planet? Answer. The earth, our planet, is suffering. The health is declining at the faster rate. The resources are dying and the 4 chief systems are depleting fast. The forests, pasture lands, fisheries and agriculture have been overtopped. तो students, इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि जो chapter का नाम Ailing Planet क्यों रखा गया है, क्योंकि ये जो अर्थ है बहुत सफ़र कर रही है, बहुत पीड़ित है, और जैसा कि हम देख रहे हैं इसकी हेल्थ लगातार ख़राब होती जा रही है और रिसोर्सेज जो है हमारे ख़त्म होते जा रहे हैं. रिसोर्सेज मीन्स जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं,
पूर्ण जो सिस्टम्स हैं जिसकी जिस पर पूरी धरती जो है पूरा एम्प्लॉयमेंट बेस्ड है वो है पास्चर लैंड्स, घास के मैदान, फिशरीज जो मतलब मछली पालने की जगह है, जो मत्स्य पालन है, फिशरीज एंड एग्रीकल्चर जो जो जमीन है जिसमें खेती बाड़ी की जाती है, हैव बीन ओवर टॉप्ड। तो ये जो है इनमें जो है मेनली ये जो फूड सिस्टम है ये बैडली अफेक्टेड हुए हैं। तो इसीलिए जो अर्थ है वो तो काफ़ी उसकी हेल्थ जो है वो ठीक नहीं है। और इसका जो ये कैसे मालूम पड़ता है कि हेल्थ खराब है? अब आप देखते होंगे कभी समटाइम्स देर इज ए अर्थक्वेक, समटाइम्स देर इज फ्लड, समटाइम्स देर इज वॉल्केनो इरप्शन, कभी समटाइम्स यू मस्ट सी द सी स्टॉर्म्स, ठीक है ना। तो ये सब जो है ये कहीं ना कहीं ये बताते हैं कि हेल्थ जो अर्थ की है वो ठीक नहीं है, है ना। इसीलिए जब किसी की हेल्थ सही नहीं होती तभी वो इंसान जो अगर ये ह्यूमन बींग में देखा जाए जब हेल्थ अच्छी नहीं होती तो कोई इंसान काम नहीं कर पाता ढंग से। तो इसी प्रकार से जो अर्थ का जो सिस्टम है वो बैडली इम्पेक्टेड हुआ है, बैडली जो डिफॉरेस्टेशन की वजह से, वाइल्ड लाइफ के डिस्ट्रक्शन से काफ़ी अर्थ को जो है बहुत ही ज़्यादा सफ़र होना पड़ा है। इसलिए जो है हम नेचुरल कलेमिटीज़ को डे टू डे उसके बारे में न्यूज़ में सुनते रहते हैं। ओके नो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ द ग्रीन मूवमेंट हैज़ अफेक्टेड द इमेजिनेशन ऑफ द होल वर्ल्ड? ओके, तो आंसर इज द ग्रीन मूवमेंट हैज़ बीन गेनिंग पीस सॉरी गेनिंग पेस इन द इंटायर वर्ल्ड टुडे। तो ग्रीन मूवमेंट हैज़ बीन गेनिंग पेस इन द इंटायर वर्ल्ड टुडे। आज ग्रीन मूवमेंट है ना, मोर प्लांट मोर ट्रीज की जो मूवमेंट है वो आज बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। द ग्रीन मूवमेंट्स वॉज स्टार्टेड इन न्यूजीलैंड इन 1972 टू क्रिएट अवेयरनेस टू सेव द अर्थ एज ए होल एंड टू सेव फॉरेस्ट फ्रॉम डिफॉरेस्टेशन, फिशरीज एंड अदर नेचुरल रिसोर्सेज। तो जो ग्रीन मूवमेंट का जो काम है वो ये था कि जो न्यूजीलैंड में 1972 में स्टार्ट हुआ, इसका काम है लोगों में ये अवेयरनेस क्रिएट करना ताकि धरती को बचाया जा सके और डिफॉरेस्टेशन से और फिशरीज को बचाया जा सके, है ना, और नेचुरल जो रिसोर्सेज हैं हमारे उनको बचाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ द मैन इज कंसिडर्ड द वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल? इंसान को इस दुनिया का सबसे ज़्यादा खतरनाक जानवर क्यों माना गया है? आंसर, और नोटिस इन अ केज इन जाम्बिया जू रेड मैन इज द वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल बिकॉज ही इज थ्रेट टू लाइफ ऑन द अर्थ एज मोस्ट ऑफ द न्यूसेंस इज कॉज्ड बाय इट। अ मैन इज हार्मिंग द एयर वाटर एंड सोयल। ठीक है स्टूडेंट, मुझे लगता है कि आप ये बात समझ गए होंगे। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू मिस्टर लेस्टर ब्राउन व्हाट प्रिंसिपल्स फ्रॉम द फाउंडेशन ऑफ द ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम? तो ग्लोबल जो इकोनॉमिक सिस्टम है, इकोनॉमी कहते हैं जिससे कि जो हमारी जो अर्थव्यवस्था है, जो हमारा जो इकोनॉमिक सिस्टम जिससे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, वो जो जो व्हाट प्रिंसिपल्स फॉर्म द फाउंडेशन, जो ये जो ग्लोबल जो इकोनॉमिक सिस्टम की जो फाउंडेशन क्या है लेस्टर ब्राउन के अकॉर्डिंग? अकॉर्डिंग टू लेस्टर ब्राउन द फोर प्रिंसिपल्स ऑफ बायोलॉजिकल सिस्टम आर फॉरेस्ट्स, ग्रासलैंड्स, फॉरेस्ट्स एंड क्रॉपलैंड्स। दीज फोर फैक्टर्स सप्लाई फूड टू द मैन एंड प्रोवाइड रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्री। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ इज मैन रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिप्लीशन ऑफ द सोर्सेज ऑफ फूड एंड रॉ मटेरियल्स? आंसर, इन मैनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड वेयर द रिसोर्सेज आर अवेलेबल एंड द मैन इज रीचिंग टू ऑल द अवेलेबल नेचुरल रिसोर्सेज टू मीट हिज नीड्स, फॉरेस्ट आर बींग कट डाउन फॉर फर्नीचर एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन एरियाज, ओवर फिशिंग इन द सीज हार्मिंग द पास्चर लैंड्स, पास्चर लैंड मीन्स घास के मैदान, विद हिज फ्लॉक्स ऑफ शीप एंड हार्वेस्टिंग द अटमोस्ट डिजिट ऑफ क्रॉप्स ऑन द कल्टीवेबल लैंड।
ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स, हाउ हैज द राइटर डिफाइंड द आइडिया ऑफ सस्टेनेबल ग्रोथ? सस्टेनेबल ग्रोथ से क्या मतलब है? आवर नेचुरल रिसोर्सेज आर नॉट इन्फिनिट एक्सेप्ट फॉर द सन एंड द ओशन. When we use the forests and fisheries and other assets, we ought not to forget the needs of the future generation. The two infinite sources of energy are the sun and the sea. The forests are sustainable. They grow again if we do not destroy them. The forests are sustainable. They grow again if we do not destroy them. Mindlessly, our development plan should be modified in such a way that we do not steal from our descendants of their share. इसका कहने का मतलब ये है कि जो actually जो अर्थ हमें मिली हुई है वो हमारे future में जो future generation जो हमारे आने वाले बच्चे हैं जो पीढ़ियाँ हैं ये actually उनका दिया हुआ उधार है हमारे ऊपर, ये हमें उन्हें लौटाना है. हम इसके मालिक बन के बैठे हुए ये जो हमारी मिसअंडरस्टैंडिंग है ये गलत है, इसलिए हम अंधाधुंध तरीके से रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हैं. स्टूडेंट मैंने पहले ही बताया कि जब हम इंग्लिश को पढ़ें तो हम उसके मीनिंग को समझने के लिए हमें दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, बजाय इसके कि कुछ वर्ड्स का मीनिंग जान करके हम पूरे मीनिंग को जान लेंगे, ऐसा नहीं होता है. तो इसलिए उसकी सोल को पहचानना ज़रूरी है कि कहना क्या चाह रहा है राइटर, ठीक है ना. तो अच्छा नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट क्वेश्चन डिड मिस्टर एल के झा आस्क्ड इन द ब्रेंट कमीशन रिपोर्ट? ब्रेंट कमीशन की रिपोर्ट में एल के झा जो है उन्होंने क्या बताया है? आंसर, मिस्टर एल के झा रेज्ड अ क्वेश्चन इन द ब्रेंट कमीशन रिपोर्ट दैट व्हाट टाइप ऑफ वर्ल्ड आर वी गोइंग टू लीव फॉर आवर डिसेंडेंट्स. उन्होंने ये पूछा है कि हम किस तरीके की दुनिया, किस तरीके का जो संसार हम अपने बच्चों के लिए छोड़ना चाहते हैं. तो बिकॉज ही बिलीव्ड दैट वी विल लीव ओनली डेजर्ट्स एंड बैरन लैंड्स फॉर आवर चिल्ड्रन. तो हम केवल एक रेगिस्तान और बंजर जमीन अपने बच्चों के लिए छोड़ के जो है इंसान जाएगा, जिस तरीके से प्रेजेंटली रिसोर्सेज का मिसयूज़ हो रहा है, जिस तरह से रिसोर्सेज को ख़त्म किया जा रहा है, इससे लगता है कि जो पूरी जो एक जो सूखा हुआ और एक बंजर ज़मीन हम अपने आने वाले बच्चों को दे के जाएंगे. एंड एन अनहेल्दी इन्वायरमेंट, और जो इन्वायरमेंट जो होगा अनहेल्दी, जो बीमार एक इन्वायरमेंट अपने बच्चों को हम दे के जाएंगे. बिकॉज जिस तरह से पॉल्यूशन का लेवल जो है बढ़ता जा रहा है उससे ये मालूम पड़ता है. How can industry save the environment and survival of animals? Answer: Industries play a vital role in the continuation of the human race. However, it also plays a role in destroying the environment with its various pollution-causing agents. So, industries have to shoulder the responsibility of keeping the industrial growth sustainable. ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये होता है स्टूडेंट कि जो रिसोर्सेज का इस्तेमाल इस तरह से किया जाए कि आने वाली जो जनरेशन है वो भी उन चीज़ों को यूज़ कर सके जो कि प्रेजेंटली हम यूज़ कर रहे हैं. अब मैं आपको बताऊं, चाहे वो कोई भी रिसोर्स है, अब पेट्रोल को ले लो आप, कोयले को ले लो आप, तो अगर हम सभी जितना भी पेट्रोल है अगर हम प्रेजेंटली यूज़ कर लेंगे तो आने वाली फ्यूचर जनरेशन क्या करेगी. तो इसलिए हमें रिसोर्सेज को बहुत ही रैशनली यूज़ करना पड़ेगा, है ना. जब ओके ना, हमें मिसयूज़ नहीं करना पड़ेगा. ओके ना नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ द होलिस्टिक व्यू ऑफ द ग्लोब एंड आवर सस्टेनेंस. आंसर, द वर्ल्ड इज रिड्यूस्ड टू अ साइज ऑफ अ विलेज बिकॉज ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ द वेरियस मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन. So the problems too that affect any one part of the earth spread like wildfire and cause disturbance in the whole world, which means that the problem should be handled at a bigger scale. This is known as a holistic view of the world.
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ कैन वी चेक द रैपिड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन? तो रैपिड पॉपुलेशन को हम कैसे रोक सकते हैं, जो रैपिड जो ग्रोथ है पॉपुलेशन में? आंसर, ग्रोथ और इम्प्रूव्ड क्राइटेरियन ऑफ लिविंग इज द मोस्ट इफेक्टिव बैरियर टू चेक द पॉपुलेशन ग्रोथ. बर्थ रेट फॉल्स एज एजुकेशन एक्सटेंड्स एंड इनकम राइज, बट द प्रेजेंट इंक्रीज इन नंबर्स पुट द क्लॉक बैक. द पुअर कॉज मोर चिल्ड्रन देन द रिच, सो दे कंटिन्यू टू बी पुअर एंड अनएम्प्लॉयड. इट इज नॉट पॉसिबल टू डिसइन्फेक्ट ह्यूमन बींग्स बाय फोर्स. वॉलंटरी फैमिली प्रिपरेशन अलोन कैन कंट्रोल द इनहेबिटेंट्स एंड फाइट शॉर्टेज. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ हैज द ऑथर जस्टिफाइड हिज स्टेटमेंट ऑन द क्रिटिकल कंडीशन ऑफ आवर एलिंग प्लैनेट? आंसर, द अर्थ टूडे लुक्स लाइक अ पेशेंट इन डिक्लाइनिंग हेल्थ. द नेचुरल रिसोर्सेज आर डिग्रेडिंग एट एन इनॉर्मस रेट. देयर आर फोर प्रिंसिपल सिस्टम्स दैट सपोर्ट लाइफ ऑन अर्थ, दैट इज फर्स्ट फिशरीज, सेकेंड फॉरेस्ट, थर्ड ग्रासलैंड्स एंड फोर्थ एग्रीकल्चर. दे फॉर्म द ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम, बट मैन हैज ओवर एक्सप्लॉयटेड ऑल द फोर सोर्सेज. फिशरीज हैव डिस्टोर्टेड, फॉरेस्ट्स आर डिक्लाइनिंग, पास्चरलैंड मीन्स स्टूडेंट घास के मैदान, ग्रासलैंड्स आर टर्निंग इन टू वेस्ट लैंड्स, बंजर बन रहे हैं, वो वेस्ट लैंड बन रहे हैं बिकॉज ऑफ ओवर ग्रेजिंग, बहुत ज़्यादा जो है जानवरों को चरा देने से. एग्रीकल्चर इज रूइनिंग टू, और एग्रीकल्चर भी बर्बाद हो रही है, कृषि कार्य भी सब नष्ट हो रहा है. देयर इज अ वाइल्ड रेस टू स्ट्रिप द अर्थ ऑफ ऑल इट्स रिसोर्सेज. एक वाइल्ड रेड रेस है ना, एक रेस हो रही है, एक पागलपन की जो एक दौड़ है कि धरती को उसके जो रिसोर्सेज हैं उससे खत्म किए जा रहे हैं. तो द रूट कॉज ऑफ दिस प्रॉब्लम इज पॉपुलेशन ग्रोथ, कि पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से ऐसा है. द सर्वाइवल ऑफ आवर रेस एंड द प्लैनेट डिपेंड्स ऑन फैमिली प्लानिंग एंड द रिमूवल ऑफ पॉवर्टी. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट, हाउ नैनी पालकीवाला हैज एम्फसाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट फॉर सर्वाइवल ऑफ ऑल सॉर्ट्स ऑफ लाइफ ऑन अर्थ. तो नाउ आंसर इज, फॉरेस्ट्स आर मैन्स रियल फ्रेंड्स, दे सस्टेन देमसेल्व्स इफ वी डिस्ट्रॉय देम केयरफुली. फॉरेस्ट आर मैन्स रियल फ्रेंड्स, दे सस्टेन इफ वी डू नॉट डिस्ट्रॉय देम. ओके, दे प्रोवाइड फूड टू द पीपल एंड रॉ मटीरियल्स टू इन इंडस्ट्रीज. वैन फॉरेस्ट आर क्लियरड माइंडलेसली डेजर्ट्स ओवरटेक और एक्सपेंड. मैनी स्पीसीज ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स डिसअपियर. द बर्निंग क्वेश्चन टूडे इज हाउ टू चेक डिफॉरेस्टेशन. दिस वर्ल्ड बिलोंग्स एज मच टू अस एज टू आवर सक्सेसर्स और ग्रैंड चिल्ड्रन. हेंस इट इज आवर मॉरल ड्यूटी टू कीप इट ग्रीन, फर्टाइल एंड रिच इन नेचुरल वेल्थ. इट इज राइटली सेड दैट देयर वेर वास्ट फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड्स बिफोर मैन केम ऑन द सीन, बट इट सीम्स इन द नेक्स्ट स्टेज देयर विल बी ओनली डेजर्ट्स एंड वेस्ट लैंड्स. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड देम दैट द स्टेट्स शैल प्रोटेक्ट द इन्वायरमेंट एंड सेफ गार्ड द फॉरेस्ट एज वेल एज वाइल्ड लाइफ. तो स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन, द ग्रोइंग ह्यूमन पॉपुलेशन रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिक्लाइनिंग हेल्थ ऑफ द अर्थ. हाउ? आंसर, द ह्यूमन पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग एंड द रिसोर्सेज आर डिक्रीजिंग एट एन अलार्मिंग रेट. द वर्ल्ड पॉपुलेशन इंक्रीज्ड अप टू 100 करोड़ अप टू द ईयर 1800 एंड द नेक्स्ट सेंचुरी एडेड 100 करोड़ मोर. By the end of the 20th century, the rate of population was 600 crore.
द मोर द इज द पॉपुलेशन द लेस इज द अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज विद द डिक्लाइनिंग रेट ऑफ द रिसोर्सेज देयर इज एन इंक्रीज इन पॉवर्टी माल न्यूट्रिशन एंड पुअर हेल्थ इन वेरियस पार्ट्स ऑफ इंडिया द ह्यूमन पॉपुलेशन इज कॉजिंग ट्रबल टू द वाइल्ड लाइफ द सीज एंड द एनिमल्स बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन साइज ऑफ द पॉपुलेशन देयर इज नीड ऑफ मोर स्पेस एंड मोर फूड विच इज रिजल्ट इन डिफॉरेस्टेशन किलिंग ऑफ एनिमल्स एटसेट्रा देयर ओनली वन मेजर way in which the declining health of the earth can be prevented is to educate people about how the population can be controlled and the risk of the overpopulation. Next question, state the reason for the necessity of the present generation to leave the earth in a good enough condition for future generation. Answer: the planet Earth is common property to all. There are crores of flora and fauna living on it. Flora means ki student plants and fauna means ki animals. And each of it has the same right as the human. It is not a freehold property. Let us assume we are tenants and we must pay it back with care and future. We have not inherited the planet from our forefathers and that we have any right on it. It is matter of time for everyone. We should not use up all the resources so that we can fulfill our greediness and hunger of having everything. We must look after it so that it is not left empty or barren for the upcoming generation. This is the minimum we can do for our descendants. Next question. Sum up in brief the views and observations of Naini Palkhiwala about the present and future of our planet. Answer: the green movement is riveting the attention of the world today. It was started in 1972 in New Zealand. The earth we now accept is a living organism. Unfortunately, our earth looks more like an ailing patient than a healthy being. We are robbing it of all the forests, minerals and other resources. Man, it seems, has become the world's most dangerous animal. For our own present day comforts, we are cutting forest mindlessly, overfishing in the water bodies, overgrazing our flocks on the grasslands and overcropping the land. The blame squarely lies on the growth of population. The pressure of the people is destroying all the resources. There is nobody to improve the environment and safeguard the forest as well as wildlife to save the planet population boom should be checked through family planning. Our generation is only a trustee of the earth, which truly belongs to the upcoming generation. So students, with this I conclude this video. Thank you very much for watching and listening, and keep learning and happy. Have a good day. Thank you very much.